हेलो गाइस, तो आज हम लोग नर्सरी जा रहे हैं प्लांट्स लेने के लिए। सो ये है रतलाम की रोड्स एंड रतलाम का रेलवे कैंपस। और अब हम नीमच रोड जाएंगे। जो मैं नर्सरी जा रही हूँ वो नीमच रोड पर है। जैसे कि आप देख सकते हैं हम पहुँच गए नीमच रोड। और ये है शिव नर्सरी। यहाँ पर आपको बहुत सुंदर सुंदर प्लांट्स, सकुलेंट्स या फिर एयर प्यूरीफायर मिल जाएंगे। और यहाँ पे फूलों की भी बहुत वैरायटी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी हमने सिर्फ 3 फूल खरीदे हैं। जो भी लोग रतलाम में रहते हैं वो यहाँ विज़िट कर सकते हैं, अपने इंडोर प्लांट्स ले सकते हैं। एंड थैंक यू सो मच।